बोल्ट बोल्ट हमने कर दिया ग्राइंडर का काम। अब क्या होता है, कभी कभार आपका ग्राइंडर अगर बार बार बर्फ फंस रहा है, बार बार इश्यूज कर रहा है, आपकी ग्राइंडिंग प्रॉपर नहीं हो रही है और बार बार क्लिक कर रहा है, ग्राइंडर काम नहीं कर रहा है, तो समटाइम्स आपके कैपेसिटर का भी इशू हो सकता है। कैपेसिटर चेंज, क्योंकि कैपेसिटर भी तो मोटर लोड नहीं लेगा, तो लोड नहीं लेगा तो आपका ग्राइंड नहीं होगा। सो अब हम चेंज करेंगे कैपेसिटर। लास्ट टाइम आपने वीडियो में देखा था कि हम परेशान थे, हमने ठीक किया, बट हाँ, ठीक करने के बावजूद बार बार ये इश्यूज कंटिन्यू रहे अगर आपके ग्राइंडर में, मतलब कॉफी ग्राइंडर में, इट मीन्स कैपेसिटर।